अब तुम्हें 2 की जगह 4 टास्क पूरा करना होगा। तुम्हें पहले ही बोला था चीटिंग मत करना, और ये है तुम्हारी सजा। आई बात समझ में? तुम पागल हो गए हो क्या? नहीं करूँगा। नहीं करोगे तो निकल जा मेरे घर से, अपनी ठरकी दोस्तों के साथ पार्टी बनाओ। अरे चंपा, मैं तुम्हारी पति हूँ। पति गया बाहर में, तुम करोगे या नहीं? ठीक है, मैं घर से निकल जाता हूँ। अच्छा तो नहीं करोगे, निकल जा घर से। ठीक है, मैं निकल जाता हूँ। तुम भी क्या याद करोगी? चल चल बर्तन और चप्पल ले ले। अरे मेरे लिए रुक जा, लेता हूँ। वापस कभी मत आना। तो एक बार जोर से बोलो, आज की जाम राजू की ना। आज की जाम राजू भैया की नाम। चलो शुरू करें। हुर्रे! अरे यार, ये दोनों भैंस की तरह खराटे मार रहा है, मेरा कान फट जाएगा। अरे बाप रे, साला गैस छोड़ दिया। दोस्तों आप लोग प्लीज वीडियो को लाइक कर देना।